विघ्नेश आप सभी का स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आपको दो बेड न्यूज़ देनी थी, तो मैंने आज वीडियो बनाई हुई है। दोस्तों, मैं अब दिख रहे हैं कि बेबी अब बाहर आने लगे हैं। 3 बेबी बाहर आ गए हैं और 4 बेबी अभी मटकी में आप देख रहे हैं। दोस्तों, बेड न्यूज़ ये है कि परसों एक बेबी बाहर आ गया था, तो दिख रहा है नहीं बड़ा था, तो नीचे आ गया था, तो मैंने मारा था। मैं जॉब पे था, तो ख्याल नहीं कि क्या हुआ। मैं जॉब पे था, तो मैंने मारा होगा और मेरी वाइफ ने देख लिया, तो उसने बेबी को अलग कर दिया। मगर मारा था तो खून बहुत निकल रहा था, तो उसने कॉल करके मुझे बोला कि खून बहुत निकल रहा है बेबी को। मैंने आके देखा, बाद में बेबी को खून साफ किया और मेडिसिन पे मरहम होता है वो मैंने लगाई। दोस्तों, और अभी 2 दिन के बाद वो बेबी अभी ठीक है, बहुत प्रॉब्लम नहीं हुई है। मगर इस मेरी ने बहुत मारा था, तो वो मेरी वाइफ ना आ जाती तो बेबी को मार देता। दोस्तों, आप देखे मैं वीडियो बना रहा हूँ तो भी वो लोग रोमांस कर रहे हैं। तो भी वो मीटिंग पे आ गए हैं। 1-2 दिन में उसके सब बेबी बॉय आ जाएंगे। ओके दोस्तों, मैं अब शॉर्ट में वीडियो बनाता हूँ। दोस्तों, दूसरे मैं आपको बेबी दिखाता हूँ। ये कहाँ गया? और ये देखिए, ये देखिए आप आँखें में देखे जो अभी बाहर भी नहीं आए हैं। मैं उसको आपको दिखाऊँ तो ये देखिए बेबी क्या माथे पे आप देखिए उसके, मगर अब ठीक है। 3 बेबी निकले थे, एक बेबी 3 बेबी मैंने इसका 2 बेबी इसका अलग कर दिया दोस्तों। और दूसरा बेड न्यूज़ देना था, तो उसकी फीमेल मर गई है। जो मेरा लड़की पे था उसकी फीमेल मर गई है। उसके 4 से 5 बेबी है। मैंने अभी कहीं देखा तो फीमेल मरी हुई थी। मैं ऑफिस से शाम को आया तो फीमेल मरी हुई थी, वहाँ पड़ी हुई थी। क्या हुआ वो तो मुझे पता नहीं, मगर कोई तो क्या कर सके। खुदा ने जितनी ज़िंदगी रखी है उतनी ज़िंदगी रहेगी। मगर लोग मैं आप मगर अब मैंने देखा था, बाद में मैंने बेबी को देखा तो बेबी में सब एक था। अब मैं आपको बेबी दिखाऊँ तो अभी मैं फीड कर रहा है, आप बेबी देखिए सुबह रेडी है। बेबी देखे तो सब रेडी है। मैं अच्छी तरह से फीड करवाया है। अब देखे उसकी पोती सब बेबी की, देखे सब बेबी की पोती पड़ी हुए 3 से 4, मुझे अभी पता नहीं कितनी बेबी है। देखिए पोती 4 बेबी या 5 बेबी है। तो अब मैं फीड कर है मैंने गेन फीमेल मर गई है। ओके दोस्तों, ऐसी प्रॉब्लम हो जाए तो आप क्या करना चाहिए आपको मैं बता दूँ कि फीमेल मर जाए आपके पास कौन सा ऑप्शन रहता है। देखिए सब बेबी को 3 एज खराब हो गए जाएंगे। अब ऐसी सोल्यूशन आप पे प्रॉब्लम हो जाए तो क्या हुआ, या तो मेल मर जाए या तो फीमेल मर जाए, तो क्या कहना चाहिए दोस्तों। ऐसे ही रखने रहने देना, उसमें से ऐसा मत कहना
कि अभी तो मेरा मेल सुना है तो मैं उसको और एक फीमेल डाल दूँ उसमें, तो क्या होंगे कि फीमेल सब बेबी को मार देंगी या तो मेल सब बेबी को मार देगा। उससे आपका ही नुकसान होगा। कभी भी ऐसा मत करना। सभी बेबी खुद बाहर आ जाएंगे, खुद अलग हो जाएंगे, बाद में मेरे को अलग फीमेल में दूंगा, तब तक मैं उसको अकेले रहने दूंगा बेबी के साथ। देखिए ऐसे ही मैं रहने दूंगा बेबी के साथ। और ज़्यादातर मेरे फीड कराते हैं तो प्रॉब्लम नहीं होती है। ओके दोस्तों, मेरी वीडियो पसंद आए लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। बहुत सारे लोग मुझे कहते हैं लव बर्ड पे वीडियो बनाइए, लव बर्ड पे वीडियो बनाइए। दोस्तों मैं वीडियो नहीं बना रहा हूँ, उसका कारण है कि मुझे अभी लव बर्ड के बारे में पूरी डिटेल नहीं है। मैं आपको कैसे डिटेल दूँ। इसके बाद यहाँ पे वो देखते हैं, ऐसे लगता है कि मेल फीमेल है, अभी मैं कुछ श्योर नहीं हूँ कि मेल फीमेल है, क्योंकि कभी ये लड़ते हैं तो कभी प्यार भी करते हैं, मगर पता नहीं चलेगा। मगर अब मैं देखूंगा कि क्या होता है। अभी ये पक्ष है तो कंफर्म नहीं कर सकते कि मेल है या फीमेल, मगर उसकी हरकतों से आप कह सकते हैं कि मेल है और ये फीमेल है। बात मगर हम कंफर्म नहीं कह सकते, इसलिए मैं इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दूंगा। तो दोस्तों मेरी वीडियो पसंद आए लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और लोगों को मेरी वीडियो के बारे में बताइए। ओके बाय दोस्तों।